नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे एस का उच्चारण कब सा होता है और कब जा होता है। दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कब एस का उच्चारण सा करते हैं और कब एस का उच्चारण जा करते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। कि दोस्तों, मैंने इस वीडियो में एस के उच्चारण के रूल बताए हैं, जिनको आप आसानी से समझकर एस का सही उच्चारण करना सीख जाएंगे। सो दोस्तों, अगर आप समझना चाहते हो एस का उच्चारण कब सा होता है और कब जा होता है, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। तो अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अब समझिए लेटर एस पढ़ने के नियम। दोस्तों, एस का प्रमुख उच्चारण सा होता है, जैसे सेट, सैड, सच, बस, मिस, क्रॉस। दोस्तों, इन सभी शब्दों में एस आया है और एस का उच्चारण सा हुआ है। दोस्तों, इसका अगला नियम है, जब शब्द के अंत में बी, डी, जी, एम, एन, एन, जी, आर, वी हो, तब सफिक्स एस या ई एस जोड़ने पर एस का उच्चारण जा होता है, जैसे बैग्स। दोस्तों, बैग्स शब्द के अंत में जी के बाद एस आया है, इसलिए एस का उच्चारण जा होगा, इसलिए इसे बैग्स पढ़ा जाता है। अधिक समझने के लिए और एग्जाम्पल देखिए, क्रैब्स, फेंज, बेर्स, ग्लोब्स, फॉल्स, वर्ड्स। तो इन सभी शब्दों के अंत में सफिक्स एस या ई एस आया है और एस का उच्चारण जा हुआ है।